जमीन खोदकर जैसे ये कीड़ा जमीन से बाहर आता है, झाड़ियों में से निकलकर एक चिड़िया का बच्चा उसे पकड़ लेता है। ये कीड़ा उस चिड़िया को बहुत ज्यादा प्यारा लगता था और वो उसे अपने घर पर लेकर चली आती है। वो उसे अपने साथ ही सुलाती और उसे किताबें भी पढ़ाती। एक दिन ये चिड़िया उसे टोपी और जूते पहनाती है, लेकिन रात में सोते हुए कीड़ा अचानक से गायब हो जाता है। ये देखकर चिड़िया बहुत ही ज्यादा उदास हो जाती है और यहाँ वहाँ ढूंढने भी लगती है। तभी वो देखती है कि उसका भाई एक कीड़े को खा रहा होता है। गुस्से में आकर वो अपने भाई को मारने लगती है और उसके पेट से कीड़ों को बाहर निकालती है। चिड़िया सोचती है कि ये कीड़ा तो मर गया होगा, लेकिन तभी कीड़ा थोड़ा सा हिलता है और उसमें जान आ जाती है। लेकिन आगे क्या हुआ जानने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चिड़िया उस कीड़े से बहुत ज्यादा प्यार करने लगती है और तभी उस चिड़िया का असली दोस्त वहाँ पर आ जाता है और ये चिड़िया उस कीड़े को फेंक कर अपने दोस्त के गले लग जाती है। वैसे अगर आपका भी कोई प्यारा सा दोस्त है तो उसका नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।